बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। ये कार्गो जी रिसीव किया हमने ये लाहौर की गाड़ी से, ठीक है। अभी एक और गाड़ी आ रही है जी फैसलाबाद की। जिस तरह हम दो दो तीन तीन कार्गो बेचते हैं ना जी, इसी तरीके से कार्गो वापस भी आते हैं। बहुत सारे अजीब से लोग होते हैं जो कहते हैं जी वापसी की वीडियो नहीं आप दिखाते हैं, तो उनके लिए ये खसूस बन रही हैं, ठीक है। तो वो देखें, दिल खोल के देखें, ठीक है। अभी एक और कार्गो थोड़ी सी देर वेट करना है तो इंशाल्लाह वो भी पहुंच जाएगा। ठीक हो गया। जैसे अभी गाड़ी से वसूल हो गया एक, ठीक है। ये लाहौर से आया है, वसीम से, चेक करें। और ये इधर हमारे पास आ गया। ये जी मेरा फैसलाबाद से कार्गो पहुंच गया जी, चिक्स हैं, ठीक है। अब जो लोग बहुत सख्त लोग होते हैं ना जी, अब उनकी रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए हमें इतना वक्त चाहिए होता है ना। अब क्या करें, डेडे लोग हैं कि हमारे पास इतना वक्त नहीं होता कि, क्योंकि कार्गो लेने के लिए मेरे और बहुत सारे काम रुक जाते हैं। क्योंकि जब मैंने रिसीव करनी है तो मुझे वीडियो बनानी पड़ती हैं। तो मेरे ख्याल में कोई ये 2 दिन में जिसने समझना है और जिसने समझे कि गाइडलाइन लेनी है, बाकी अब वो बंदा आप कॉल कर ले जी। अब इससे ज़्यादा हम उनको सफाइयाँ नहीं दे सकते, क्योंकि अड्डों में वीडियो बनाना बिल्कुल एक गैर मुनासिब चीज़ होती है, ठीक है। ये जी मैं फार्म पे पहुंच चुका हूं और जिन लोगों की ख्वाहिशें होती हैं जी, उनकी ख्वाहिशें पूरी कर रहे थे। आज कल भी की हैं जी। कार्गो जो वापस आते हैं वो नहीं दिखाते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, तो लाडले क्लाइंट्स होते हैं, ठीक है। तो उसके बाद ये दोनों बड़े प्यारे क्लाइंट्स हैं जिनकी वजह से चिक्स वापस आया है। और किसी भाई को ना इनके साथ राब्ते की भी ज़रूरत हो तो वो भी मुझे बताइए, मैं करवा दूंगा। एक तो जो वहीद भाई हैं वो तो बेचारे बड़े तंग हुए हैं। एक भाई को उनका नंबर मैंने दे दिया, उनको लाहौर के हैं ये वहीद भाई लाहौर के हैं और ये अली भाई हैं फैसलाबाद के ना। तो वहीद भाई को तो बेचारे उनको बड़ा जलील एक भाई ने किया हुआ है, कभी ऐसे कभी वैसे, सवाल जवाब। कहते हैं यार नदीम भाई काम उसने करना नहीं है मगर उसने हमें जलील करके रख दिया हुआ है ना। तो इस वजह से हम किसी क्लाइंट्स का नंबर नहीं देते हैं, ठीक है। मगर फिर भी इनका दे दूंगा किसी को इनकी ज़रूरत हुई। क्योंकि अली भाई ने पहले 4 चिक्स लिए थे, 7 पे गए हैं माशाल्लाह, 7 का 7 आए हैं, 4 का 4। और ये अली भाई का ये अब 3रा महीना स्टार्ट होना है, ठीक है। और इसी डब्बे में ये चूज़े जा रहे हैं और आ रहे हैं। देखें इन्होंने अपने डब्बे तक की केयर की हुई है, ठीक है। तो चूज़ों की तो फिर आप देख लें क्या हाल है। इसी तरह ये वहीद भाई हैं, उनको इसी में मैंने भेजे थे, उन्होंने इसी में चूज़े मुझे वापस भेजे हैं। इन्होंने माशाल्लाह 10 लेके गए थे, 10 का 10 वापस आए हैं, ठीक है। अब मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। तो जो बातें करने वाले उनके तो मुंह बंद होते नहीं है, वो करते रहते हैं। जिन्होंने काम करना होता है, प्रैक्टिकल करना होता है, ठीक है, प्रैक्टिकल करके और अच्छी खासी इनकम कमा रहे हैं, ठीक है। और इंशाल्लाह इनके मैं अब कल परसों से, कल तो खैर जुम्मा है, कल नहीं भेज सकेंगे, इंशाल्लाह हफ्ते वाले दिन इनको मैं भेजूंगा। और इन दोनों का साथ ऐसा है कि 3रा महीना जा रहा है इनका, तीनों का मेरा कार्गो, इन दोनों को 3 महीने हो गए इकट्ठे ही मेरा कार्गो जाता है और इकट्ठा ही वापस आता है। ये जी अली भाई वाला कार्गो है, ठीक है। ये 7 चिक्स किए थे इनके माशाल्लाह, ठीक है। 7 का 7 आए, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक हो गया। ये जी अब खोलते हैं बस वहीद भाई वाला, ठीक है। इंशाल्लाह ये भी खोल के तो आपको इसकी भी
डिटेल देते हैं। ये जी 10 चिक्स इनके भी आ गए हैं जी, ठीक है। तो जिन लोगों ने काम करना होता है जी वो काम करते हैं, बातें नहीं करते हैं, ठीक है। और काम पे ध्यान दें। हम लोगों में सबसे बुरा काम ये है कि हमने ना एक दूसरे को देख के तो बातें हमें बहुत ज़्यादा आती है, काम हम कर नहीं सकते हैं ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जिस तरह पैकेज निकाले हुए हैं और हमें किसी की बात पे हमने कान रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मगर वो एक हम मसरूफ़ थे बहुत ज़्यादा, वीडियो नहीं ख़ास लग सकी, ठीक है। और रियाज भी कहे थे यार कि इस तरह का मसाइल है। मैं जी मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, मगर मैंने जब वीडियो बनानी है तो मैंने सबकी क्लास भी लेनी है, ठीक है। कि यार हम आपको बिज़नेस करा रहे हैं, एक घर का अच्छा किचन चल रहा है, ठीक है। आप जब किसी के पास मुलाजमत करते हैं वो आपको जलील करके पे करते हैं, ठीक है, खड़ा करी रखते हैं, टाइम आपको बताते हैं कि इस टाइम आएँ, इस टाइम जाएं, हज़ारों बातें सुनते हैं, ठीक है। ये आप अच्छे तरीके से अपने घर में ये काम कर रहे हैं, तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर भी आप लोगों को हम सवाल जो आप सवाल करें और हम आपको जवाब दें सही, ऐसा नहीं होता, ठीक है। और मुझे इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता, किसी ने काम करना है मोस्ट वेलकम, नहीं करना तो हमारा विजन ही और तरह का है, ठीक है। तो लोगों के साथ ना कॉपरेट होता है, हम और तरह का करते हैं, मगर किसी के सवाल जो आपके हम पाबंद नहीं है, ठीक है। तो इंशाल्लाह बाकी अल्लाह पाक खैर करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, हमारे इस चैनल का भी जी।